यदि आपको इरेक्शन या डकार आने की प्रॉब्लम है, जब पेट में बहुत ज़्यादा गैस या एसिडिटी बनती है, गैस जब मुंह से बाहर आती है और मुंह में हल्का सा खट्टा तीखा पानी आता है और आपकी डकार की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है, तो होम्योपैथिक में बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है कार्बोवेज। ये आपको 30 पोटेंसी में लेना है, सुबह दोपहर रात को ऐसे टंग में 2 बूंद लेना है आपको। ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। ये दवा आप कुछ दिन लेंगे तो आपकी इरेक्शन या डकार की प्रॉब्लम पूरी तरह जड़ से खत्म हो जाएगी।